अगर बार बार आपको सर्दी, जुकाम या खांसी हो जाती है, गला जकड़ा रहता है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आज मैं आपको 3 ऐसे प्राणायाम बताने जा रही हूँ जो शरीर को अंदर से मजबूत करता है। पहला, भस्त्रिका प्राणायाम। सीधी रीढ़ के साथ बैठ जाएं, दोनों नासिकाओं से तेजी से सांस अंदर बाहर ले। दूसरा, कपालभाति प्राणायाम। सांस को जोर से बाहर छोड़े, सांस अपने आप अंदर जाएगी। तीसरा, अनुलोम विलोम प्राणायाम। एक नासिका से सांस ले, दूसरी से छोड़े, फिर बदले। अगर आप इन तीनों प्राणायामों को सुबह 10-15 मिनट भी करते हैं तो आपको सर्दी जुकाम बार बार परेशान नहीं करेंगे। ऐसी और जानकारी के लिए मुझे फॉलो करें।